अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एक्सप्लोर एवरीथिंग। दोस्तों, आज हम हाजिर है फिर से एनजे गुड फार्म की वीडियो के साथ। माशाल्लाह एकदम तर गुलाबी में दोस्तों हंसा है, मार्बल सींग मार्बल खुर में है और माशाल्लाह बहुत ही प्यारी चीज़ है दोस्तों। स्ट्रक्चर वाइज और पैरों की मजबूती वगैरह हर चीज़ माशाल्लाह शानदार है। और दोस्तों ये अभी सिर्फ 4 से 5 महीने का बच्चा है दोस्तों। वज़न आएगा लगभग 24-25 केजी अंदाज़न वज़न है दोस्तों, और थोड़ा ऊपर नीचे हो सकता है। और गुलाबीपन आप लोगों के सामने है, कान की लंबान वगैरह देख सकते हैं दोस्तों। एनजे गुड फार्म का ये नंबर व्हाट्सएप पे अवेलेबल है। अगर वो कॉल नहीं उठा रहे तो आप उन्हें इस वीडियो का स्क्रीनशॉट निकाल के उन्हें व्हाट्सएप कीजिए, तो जैसे ही वो फ्री होंगे वो आपको रिप्लाई करेंगे दोस्तों। और ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, ताकि हम जो भी वीडियो अपलोड करेंगे उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, अल्लाह हाफ़िज़। एंजॉय द वीडियो गाइज़।